This conference will now be recorded. Great. So let's wait for a few minutes and then we'll start, okay? ओके जी, लेट्स स्टार्ट। सो कंपैरेटिव स्ट्रेटजी पे बात कर रहे थे और इसमें हमने डिस्कस किया था कि माइकल पोर्टर ने कंपैरेटिव स्ट्रेटजी को काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया था। कंपैरेटिव स्ट्रेटजी डेफिनेटली एनवायरनमेंट पे बेस करती है। एनवायरनमेंट के मुताबिक आपकी स्ट्रेटजी होनी चाहिए। वट एवर इंडस्ट्री यू आर वर्किंग इन, वट एवर इंडस्ट्री यू आर कम्पीटिंग इन, दे हैव अ सर्टन डायनामिक एनवायरनमेंट एंड योर स्ट्रेटजी मस्ट सूट दैट एनवायरनमेंट। किसी भी इंडस्ट्री, माइकल पोर्टर वॉज अ वेरी रिनाउंड कॉन्ट्रीब्यूटर टूवर्ड्स द वर्ल्ड ऑफ स्ट्रैटेजी। माइकल पोर्टर ने ये जो एक कॉन्सेप्ट दिया था ना प्रॉफिटेबिलिटी का, बेस्ड ऑन कंपैरेटिव स्ट्रैटेजी, दैट वॉज वेरी इंटरेस्टिंग। माइकल पोर्टर ने कहा था कि किसी भी इदारे के जो प्रॉफिट्स हैं वो दो फैक्टर्स पर डिपेंड करते हैं। नंबर वन, इंडस्ट्री कितनी अट्रैक्टिव है, और नंबर टू, आपकी कंपैरेटिव पोजिशन कितनी स्ट्रॉन्ग है विद इन द इंडस्ट्री। अगर इंडस्ट्री इट सेल्फ अट्रैक्टिव है तो इवन दो अगर आपकी पोजीशन थोड़ी माइल्ड भी है, थोड़ी कमजोर भी है, फिर भी आप प्रॉफिट अच्छे अर्न कर जाते हैं। इफ इंडस्ट्री इज हाईली अट्रैक्टिव यू मे अर्न गुड प्रॉफिट्स, बट अगर इंडस्ट्री अनअट्रैक्टिव है लेकिन आपकी कंपैरेटिव पोजीशन स्ट्रांग है, फिर भी आप एक अनअट्रैक्टिव इंडस्ट्री में भी अच्छी अच्छे प्रॉफिट्स अर्न कर सकते हैं। ये पढ़ें जरा, अ फर्म मे अर्न हायर रेट्स ऑफ रिटर्न इवन दो द इंडस्ट्री स्ट्रक्चर इज अनफेवरेबल, बट जस्ट बिकॉज योर कंपेरेटिव पोजिशन इज स्ट्रॉगर, एक डिक्लाइनिंग इंडस्ट्री में भी आप मुनाफा बख्श बिजनेस चला सकते हैं। एंड दैट कम्स थ्रू कंपेरेटिव एडवांटेज। हाउ डू वी डिफाइन दिस वर्ड, अगेन डेफिनेशन है, हाईलाइट करना इंपॉर्टेंट है। कंपेरेटिव एडवांटेज कहते हैं द एडवांटेज दैट अ फर्म हैज ओवर इट्स कंपेरेटर्स, जिसकी बेस पे वो यूनिक या हायर रिटर्न ऑफ जो है वो अर्न करता है। ठीक है ना, that to what extent the firms will earn higher returns that depend upon their competitive advantage. Competitive advantage jo hai, it is always achieved by offering the customer greater value. Value ko bhi aage jaake padhenge. Value kehte hain benefit ko, fayde ko. So jab aap customers ko greater value offer karte hain, it means that you are actually creating more satisfaction from the customer. But jab aap zyada satisfaction create karte hain to chances are there ke customer might come back और आपके रिटर्न्स बेहतर होंगे। नाउ देयर आर डिफरेंट वेज थ्रू विच वी कैन ऐड वैल्यू और द डिफरेंट वेज थ्रू विच वी कैन एक्वायर कंपैरेटिव एडवांटेज।
کمپیٹیٹو ایڈوانٹیج کو ایکوائر کرنے کے مختلف طریقے ہوتے ہیں، سپیریئر ریٹرنس کو ارن کرنے کے مختلف طریقے ہوتے ہیں، مائیکل پورٹر اس میں سے تین جنیرک اسٹریٹجیز پہ بات کرتا ہے. مائیکل پورٹر کہتا ہے کہ دیر از اے سیٹ آف تھری اسٹریٹجیز اینڈ دیز تھری اسٹریٹجیز آر سم ہاؤ میوچولی ایکسکلوزو. اگر آپ کسی ایک اسٹریٹجی پہ کام کر رہے ہیں تو دوسری اسٹریٹجی جو ہے وہ اس طرح سے آپ امپلیمنٹ نہیں کر سکتے. لائک اف یو آر ورکنگ آن کاسٹ لیڈرشپ دین ڈیفرنسیشن مائٹ ناٹ بی ویری ہائی، اور اف یو آر ورکنگ آن فوکس فار ایگزامپل تو پھر شاید آپ کاسٹ پہ لیڈ نہ کر سکیں. کسی تو دیر آر ویریئس ویز ان وچ دی اسٹریٹجیز کین بی ڈپلائڈ. دو دفعہ پاسٹ پیپرز میں 99 مارکس کا سیم کوسچن اس کے اوپر آ چکا ہے. ایگزامینیشن کے اندر دو دفعہ 99 مارکس کا کوسچن اس پہ آ چکا ہے. لیٹس فرسٹ ٹاک اباؤٹ کاسٹ لیڈرشپ. لیڈنگ آن دا بیسز آف لو کاسٹ ماڈل جیسے چائنا کرتے ہیں، سیلنگ دا گڈ ایٹ اے لوور کاسٹ دین یور کمپیٹیٹرز. کاسٹ لیڈرشپ کے دو طریقے ہوتے ہیں، ادھر یو کین سیل ایٹ لوور پرائز دین یور کمپیٹیٹرز اور یو کین سیل ایٹ دا سیم پرائز بٹ انکریز دا کوالٹی. اور آپ یہ تبھی کریں گے جب آپ کی کاسٹ کنٹرول ہوگی نا، اپنے پروفٹ آپ شرنک تبھی کریں گے جب آپ کی کاسٹ کنٹرول ہوگی. سو کاسٹ لیڈرشپ کے اندر ادھر یو کین سیل دا گڈس ایٹ اے لوور پرائز دین کمپیٹیٹر اور یو کین سیل ایٹ دا سیم ٹائم ایٹ دا سیل ایٹ دا سیم پرائز بٹ یور پروفٹس مائٹ بی ہائر. دونوں کیسز میں آپ کاسٹ لیڈرشپ اسٹریٹجی کو پرسو کر رہے ہیں، اور اگر آپ لوور پرائز پہ سیل کرتے ہیں دین یور کمپیٹیٹر تو واٹ ایڈوانٹیج ڈو یو گیٹ؟ مارکیٹ شیئر. مارکیٹ شیئر سے مراد ہے کہ کتنے کسٹمرز ہیں آپ کے، ہاؤ مینی کسٹمرز آر یو سرونگ، آپ کی کسٹمر بیس کتنی اسٹرانگ ہے. چائنا اس وقت دنیا میں چھایا ہوا ہے الیکٹرانکس کے اندر، کنزیومر گوڈس کے اندر. چائنا اس وقت دنیا میں کنزیومر گوڈس میں ٹاپ پہ ہے کیونکہ چائنا نے کاسٹ کو کنٹرول کیا ہوا ہے. چائنا از لیڈنگ دا ورلڈ آن لو کاسٹ ماڈل. ایسا ہی ہے نا، چائنیز پروڈکٹ آپ لے کے آتے ہیں دیٹس ٹو چیپ، مطلب بہت سستا ہوتا ہے، اس کے برعکس آپ کوئی اور پروڈکٹ لے کے آتے ہیں دیٹ مائٹ بی ایکسپینسو. ٹھیک ہے، یہ ہوتی ہے کاسٹ لیڈرشپ اسٹریٹجی. یو لیڈ دا مارکیٹ آن دا بیسس آف یور لو کاسٹ ماڈل. اب اگر آپ لو کاسٹ ماڈل پہ آپریٹ کر رہے ہیں تو آپ کے پاس یہ فلیکسیبلٹی ہے کہ یا آپ پرائز کم کر دیں مارکیٹ شیئر کو ایکوائر کرنے کے لیے، یا کمپیٹیٹر کو مارکیٹ سے باہر نکالنے کے لیے، یا پرائز سیم رکھیں. وٹ ایور پرائز یور کمپیٹیٹر از چارجنگ یو آر یو آلسو چارج دا سیم پرائز بٹ یو کین ارن ہائی پروفٹس. You can earn high profits. Exactly. اسے کہتے ہیں اکانومیز آف اسکیل. اسے کہتے ہیں اکانومیز آف اسکیل، اور یہ ایک مونوپلی کی طرف لے جاتی ہے آپ کو چیز. That's a very good point you have raised. اس فینومینا کو ہم کہتے ہیں اسکیل اکانومیز، کہ ایک انڈسٹری میں ایک پلیئر اتنی بڑی اکانومیز آف اسکیل لے آیا ہے کہ اس انڈسٹری کے اندر کسی اور کے لیے کمپیٹ کرنا پاسبل ہی نہیں ہو پا رہا. ادرز آر سمپلی ان ایبل ٹو کمپیٹ. ٹھیک ہے نا، سو دیٹ وڈ بی ابیوز آف پاور. اور پھر گورنمنٹ یہاں پہ انٹروین کرے گی، گورنمنٹ یہاں پہ پھر بیچ میں آئے گی ٹو ڈسکریج دا مونوپلی کریٹڈ بائی دا آرگنائزیشن ڈیو ٹو اسکیل اکانومیز. اسکیل اکانومیز کی بنیاد پہ جو اس ادارے نے اپنی ایک مونوپلی کریٹ کر لی ہے، پھر گورنمنٹ اسے ڈسکریج کرے گی. Okay, next is differentiation. Differentiate karne ka matlab hota hai doing something unique than your competitor. Features add karna product mein. Features do kisam ke hote hain. Ek feature wo jo actually add hote hain aur ek feature wo jinhe hum perceived kehte hain. Perceived feature jaise branding ek perceived feature hai. Nestle ne branding kar kar ke customer ke mind mein ye bitha diya hua hai ki Nestle is a superior quality product. لیکن ہو سکتا ہے کہ نسلے کی جو کوالٹی ہے وہ ایکسیپٹیبل لیول ہے کوالٹی کا، بہت آؤٹ اسٹینڈنگ نہیں ہے کوالٹی. تو بیسیکلی ڈیفرنشیشن دو طرح سے کی جاتی ہے، یا تو واقعی پروڈکٹ میں فیچرز ایڈ کریں، ویلیو ایڈ کریں. ٹھیک ہے، اور اگر یہ فیچرز ویلیو کریں کسٹمر تو پھر آپ ہائی پرائز چارج بھی کریں. ٹھیک ہے، جیسے فار ایگزامپل ایپل آئی فون کی مثال لے لیں. اب آئی فون کیا کرتا ہے، آئی فون ڈیفرنشیٹ کرتا ہے نا اپنا پروڈکٹ، سپیریئر فیچرز ایڈ کرتا ہے. اس کے اوپر برانڈ نیم ہے، اس کے اوپر اس کی مارکیٹنگ ہے. تبھی تو اب آئی فون ایکس میکس جو آیا ہے، آئی فون 10 میکس دیٹ از بینگ سولڈ ایٹ لائک ایٹ 2 لاکھ روپیز آلموسٹ. اور 2 لاکھ روپے کا موبائل اگر کوئی کمپنی بیچ رہی ہے، سو اٹ مینس دیٹ دا برانڈ مسٹ بی ویری اسٹرانگ.
हो सकता है कि क्यू मोबाइल उन्हीं फीचर्स के साथ आपको मोबाइल ऑफर करे, बट क्यू मोबाइल विल नेवर बी एबल टू चार्ज 2 लाख रुपीज। कस्टमर कहेगा 2 लाख लेके अगर क्यू मोबाइल ही परचेज करें, फिर आईफोन क्यों ना परचेज करूँ। सी, एक रिप्यूट है, एक मार्केट में ब्रांड है। गेटिंग द पॉइंट? तो डिफरेंशिएट करने का मतलब ये होता है दैट यू डू समथिंग यूनिक देन योर कंपेटिटर, यू डू समथिंग सुपीरियर देन योर कंपेटिटर। आप अपने कंपेटिटर से कुछ बेहतर करते हैं, कुछ यूनिक करते हैं। वो यूनिक कैसे करते हैं? दो तरीके होते हैं, इधर ऐड सम फीचर्स टू द प्रोडक्ट, प्रोडक्ट फीचर्स ऐड कर दें, और यू कैन सिंपली गो फॉर सम मार्केटिंग, मार्केटिंग पे जाए। ठीक है, कस्टमर के माइंड में ब्रांड बिल्ड करें, जितनी ब्रांडिंग करेंगे उतनी कस्टमर सेटिस्फेक्शन बढ़ेगी। ठीक है, द थर्ड स्ट्रेटजी इज फोकस। फोकस कहते हैं टू टारगेट अ वेरी स्मॉल मार्केट सेगमेंट। मैस मार्केट को पे नहीं जाते, मैस मार्केट कहते हैं बड़ी मार्केट को, जहाँ पे बहुत कस्टमर हो, उसे मैस मार्केट कहते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल, पेप्सी एंड कोका कोला आर मैस मार्केट प्रोडक्ट्स। जो महीना 15 लाख रुपया कमाता है वो भी कोक पिएगा, जो महीना 50,000 कमाता है वो भी कोक पिएगा। ठीक है ना, गरीब भी कोक पी सकता है, अमीर भी कोक पी सकता है, हर एक के घर में कोक की बॉटल वही जाती है 70-80 रुपीज की। दैट इज मैस मार्केटिंग, इसे कहते हैं मैस मार्केटिंग। लेकिन बीएमडब्ल्यू हर कोई तो परचेज नहीं करता, बीएमडब्ल्यू सिर्फ वो लोग परचेज करेंगे जो अफोर्ड कर सकते हैं, खास क्लास से बिलोंग करते हैं। दैट इज नोन एज नीश मार्केट। नीश मार्केट कहते हैं बहुत छोटे से पार्ट ऑफ मार्केट को टारगेट करना। ये छोटा सा पार्ट इनकम बेस्ड भी हो सकता है, एजुकेशन बेस्ड भी हो सकता है, जियोग्राफिक भी हो सकता है। एग्जैक्टली, तो ये नीश मार्केट, एग्जैक्टली टेस्ला जो है ये नीश मार्केटिंग करता है। अब इसके टेस्ला के जो काउंटर ब्रांड्स हैं, टेस्ला इफ आई एम नॉट रॉन्ग ये अपना रिटेल चेन है ना, इट्स अ रिटेल चेन है ना। अच्छा अच्छा ओके ओके, वो और है, सही सही सही, हाँ दैट्स, वो भी टी से ही है कोई नाम, टेस्को, वो टेस्को है, आई एम सॉरी, हाँ वो टेस्को है, दैट इज टेस्को। हाँ फरारी की मिसाल ले लें, एग्जैक्टली फरारी जो है दैट इज ऑल्सो नीश मार्केटिंग, ये बहुत छोटे से सेगमेंट को देती है। अब होंडा मैस मार्केटिंग करती है, होंडा के पास 15 लाख की गाड़ी भी है, 20 लाख की गाड़ी भी है, 25 लाख की गाड़ी भी है, 50 लाख की गाड़ी भी है। दैट इज नीश, दैट इज व्हाट वी कॉल एज, हाँ प्योरिट, परफेक्ट एक और एग्जाम्पल, प्योरिट भी यू नो नीश मार्केट करता है। सो यस यू हैव वेरी गुड एग्जाम्पल्स। आपकी बुक एग्जाम्पल देती है ऑटोमोबाइल की। अब फोर्ड कंपनी जो है, यहाँ पे अगर आप फोर्ड की जगह वर्ड ले लें होंडा, और एस्टन मार्टिन की जगह वर्ड ले लें अगर फरारी, तो एग्जाम्पल आसान आसानी से आ जाएगी समझ में। फोर्ड मोटर या होंडा जो है ये मैस मार्केट को बेचते हैं अपनी गाड़ियाँ, जबकि फरारी जो है ये टॉप एंड ऑफ द मार्केट को सेल करती है। टॉप एंड ऑफ द मार्केट मीन्स बहुत अमीर कस्टमर्स होते हैं इसके। तो बोथ होंडा एंड फरारी दोनों गाड़ियाँ ही बेचते हैं, बट दे आर नॉट कंपेटिटर्स, ये कम्पीट नहीं करते आपस में। जो फरारी का कस्टमर है वो कभी होंडा का कस्टमर नहीं हो सकता, और जो होंडा का कस्टमर है वो कभी फरारी का कस्टमर नहीं हो सकता। हाँ होंडा और टोयोटा ये कम्पीट करते हैं आपस में, होंडा एंड टोयोटा जो है ये कम्पीट करते हैं, दे डू कम्पीट विद ईच अदर। ठीक है, ये आपस में कम्पीट करते हैं क्योंकि ये अलाइक प्रोडक्ट्स देते हैं। इफ उसने एग्जाम्पल मांगी है तो यस यू कैन कोट योर ओन एग्जाम्पल, बिल्कुल कर सकते हैं, प्रोवाइडेड कि वो एग्जाम्पल हाईली रेलिवेंट है। ठीक है, ओके, असलम ने क्वेश्चन किया है जी कि क्या क्यू मोबाइल भी नीश मार्केट को टारगेट करती है? नो नॉट एट ऑल, क्यू मोबाइल मैसेस को टारगेट करती है। इनफैक्ट कंज्यूमर गुड्स, कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स में ज्यादातर जो कंपनीज है वो मैसेस को ही टारगेट करती हैं, वो डिफरेंशिएट करती हैं। क्यू मोबाइल नेवर टारगेट नीश मार्केट, दे एक्चुअली टारगेटिंग मैसेज। देखो ना, आप ये देखें कि लो इनकम क्लास कस्टमर की मैस का मैस ज्यादा है या हाई इनकम क्लास कस्टमर्स का मैस ज्यादा है। पाकिस्तान में मंथली डिस्पोजेबल इनकम जिनकी 1 लाख रुपए है इनकी तादाद ज्यादा होगी, या जिनकी मंथली डिस्पोजेबल इनकम 20-25 हज़ार रुपये है इनकी तादाद ज्यादा होगी। ऑब्वियसली जिनकी मंथली इनकम डिस्पोजेबल 20-25 हज़ार रुपये, दे माइट बी मोर इन नंबर। ठीक है, अगर क्यू मोबाइल इनके लिए ऑफर कर रहा है प्रोडक्ट, स्मार्टफोन दे रहा है, तो ये मैस मार्केटिंग है, ये नीश मार्केटिंग नहीं है। ठीक है, ओके ग्रेट, सो दैट इज, दीज आर द थ्री स्ट्रेटजीज, अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक रिगार्डिंग द एग्जामिनेशन।
ओके, लेट्स टॉक समथिंग अबाउट वैल्यू। वैल्यू क्या होती है, वैल्यू कैसे ऐड की जाती है, वैल्यू ऐड करने के फायदे क्या होते हैं, अगर आप वैल्यू ऐड करते हैं तो इससे आपको क्या हासिल हो सकता है, व्हाट कैन बी अचीव्ड। तो व्हाट इज वैल्यू, हाउ दस वैल्यू इज एडेड एंड व्हाट बेनिफिट दिस वैल्यू कैन ब्रिंग टू यू। वैल्यू कहते हैं एडेड बेनिफिट को विच अ कस्टमर इज ऑब्टेनिंग फ्रॉम अ प्रोडक्ट और अ सर्विस। वैल्यू को डिफाइन करें तो वैल्यू की डेफिनेशन मिलेगी आपको पहली लाइन में। वैल्यू इज द बेनिफिट दैट कस्टमर ऑब्टेन्स फ्रॉम अ प्रोडक्ट और अ सर्विस, ये वैल्यू, दैट्स नोन एज वैल्यू। कस्टमर इज विलिंग टू पे मोर फॉर समथिंग दैट क्रिएट्स मोर वैल्यू, दैट अब ये वैल्यू किस शक्ल में है, दैट कैन बी क्वालिटी, दैट कैन बी ब्रांड नेम, दैट कैन बी लो प्राइस, दैट कैन बी अवेलेबिलिटी, राइट नेक्स्ट डोर पे आपको, नेक्स्ट स्टेप पे आपको चीज मिल जाए। रात को लेट सपोज कुछ गुड्स को हम इमरजेंसी गुड्स कहते हैं। इमरजेंसी गुड्स जो होते हैं ये हमेशा ओवर प्राइज होते हैं क्योंकि ये इमीडिएट वैल्यू देते हैं आपको। जैसे फॉर एग्जांपल अम्ब्रेला एक इमरजेंसी गुड है, मेडिसिन एक इमरजेंसी गुड है, बहुत सारे ड्रग्स जो हैं ये इमरजेंसी गुड्स में आते हैं। अब लेट सपोज 11th और रात के 12 बजे किसी इंडिविजुअल को किसी मेडिसिन की ज़रूरत है और वो ढूंढता फिर रहा है कोई मेडिकल स्टोर, उस वक्त जो मेडिकल स्टोर खुला होगा और जो उसको वो दवाई डिलीवर करेगा, दे कैन चार्ज मच फॉर दैट मेडिसिन, क्योंकि वैल्यू क्रिएट हो गई ना, वैल्यू मिल रही है, बेनिफिट मिल रहा है। आप जा रहे हैं, ट्रेवल कर रहे हैं और एकदम तेज बारिश शुरू हो गई, डोर रोड साइड पे एक बंदा छतरी बेच रहा है, उस वक्त आप उस छतरी के लिए 200 रुपये एक्स्ट्रा भी पे करने को तैयार होंगे क्योंकि क्या मिल रहा है आपको, वैल्यू मिल रही है आपको। गेटिंग दिस पॉइंट, तो वैल्यू जो होती है दैट इज द एडेड बेनिफिट। एक और बड़ी अच्छी एग्जाम्पल लेते हैं। हाँ, अब मैकडॉनल्ड्स का वैल्यू मील क्या है, इनफ दो साइज स्मॉलर लेकिन गुड वैल्यू फॉर मनी है। एग्जैक्टली, दे हैव गुड वैल्यू फॉर मनी। बिल्कुल हाँ, अब जैसे नहीं वो वैल्यू नहीं, मतलब नहीं वो है वैल्यूएबल हो जाना। देखो वैल्यू उस फायदे का है, फायदे से मिलती है जो आपको, फायदे से आती है जो आपको मिलता है। हेलमेट्स वैल्यूएबल हो गए हैं इसलिए महंगे हो गए, वैल्यू नहीं बढ़ी, वैल्यूएबिलिटी बढ़ गई है। जस्ट अंडरस्टैंड द डिफरेंस ना, हेलमेट्स हैव नाउ बिकम मोर वैल्यूएबल। हाँ ज्यादा वैल्यूएबल, हाँ एग्जैक्टली। टेस्ला की एग्जाम्पल ले, और टेस्ला ब्रांड इलेक्ट्रिक कार से एनवायरमेंटल फ्रेंडलीनेस पैदा करते हैं, तो डिफरेंशिएट करते हैं तो वैल्यू क्रिएट करते हैं। मैं सिर्फ एग्जाम्पल लेके आ रहा था, यूटिलिटी का कॉन्सेप्ट रिलेटेबल है। एग्जैक्टली, यूटिलिटी इज एग्जैक्टली व्हाट वी कॉल एज वैल्यू, कि आप अखज क्या करते हैं किसी चीज में से, आपको मिलता क्या है किसी चीज में से, वट इज द यूटिलिटी यू गेट। लेकिन यूटिलिटी खैर एक इकोनॉमिक्स का वर्ड है, बिजनेस वर्ल्ड में हम वैल्यू का वर्ड यूज करते हैं। यूटिलिटी को हम वैल्यू के अगेंस्ट यूज कर सकते हैं, यस देयर इज नो प्रॉब्लम इन इट। तो वैल्यू कहते हैं उस फायदे को, उस बेनिफिट को जो आपको हासिल हो रहा है। एंड कस्टमर इज ऑलवेज विलिंग टू पे मोर, कस्टमर इज ऑलवेज विलिंग टू पे हायर प्राइस फॉर। ऐसी मिसाल देता हूँ, कॉफी का जो प्रोसेस होता है, चलिए एक एग्जांपल लेते हैं। ओके, सो वी हैव अ प्रोसेस। सबसे पहले होती है रॉ कॉफी बीन्स, ठीक, रॉ कॉफी बीन्स को कंपनीज लेकर रोस्ट करती हैं तो रोस्टेड कॉफी बीन्स बन जाते हैं, रोस्टेड कॉफी बीन्स। नेस्कैफे जैसी कंपनी, नेस्ले जैसी कंपनीज जो हैं, ये कॉफी, रोस्टेड कॉफी बीन्स परचेज करती हैं, इनको क्रश करती हैं, प्रोसेस करती हैं, अरोमा ऐड करती हैं, ठीक है। तो एक आप समझ लें कि SKU बन जाता है कॉफी का, जो आप नेस्कैफे की कॉफी बाजार से जाके परचेज करते हैं। कोई एक शॉप, कोई कॉफी पार्लर वाला, कोई कॉफी शॉप वाला उस क्रश्ड प्रोसेस्ड कॉफी को परचेज करता है और वो कस्टमर को कप ऑफ कॉफी ऑफर करता है। और यही कप ऑफ कॉफी जो है, अगर आपको जैमिन जावा से मिले या ग्लोरिया जीन्स से मिले तो इसकी वैल्यू क्या होगी। ओके फाइन, लेट्स से रॉ कॉफी बीन्स जो हैं दे कॉस्ट 100 रुपीज पर केजी, लेट्स सपोज।
रॉ कॉफ़ी बीन 100 रुपीज़ पर केजी कॉस्ट करते हैं। आप चाहें तो यहाँ से स्टार्ट कर लें। आप रॉ कॉफ़ी बीन्स बाज़ार से ख़रीद के ले आएँ 100 रुपये किलो के हिसाब से। उन्हें आप ख़ुद रोस्ट करें, ख़ुद क्रश करें। उससे आप जब एक कप ऑफ कॉफ़ी बनाएंगे तो वो एक कप ऑफ कॉफ़ी कितने का कॉस्ट करेगा आपको? लेस देन 5 रुपीज़। द कॉस्ट पर कप ऑफ कॉफ़ी वुड बी लेस देन 5 रुपीज। ठीक, लेट्स से आप कहते हैं नहीं, रॉ कॉफ़ी बीन्स नहीं परचेज करने, रोस्टेड कॉफ़ी बीन परचेज करता हूँ। मेरे पास तो कॉफ़ी बीन को रोस्ट करने का प्लांट ही नहीं है, मैं रोस्ट कहाँ करूँगा उसे। आप रोस्टेड कॉफ़ी बीन परचेज करते हैं, दैट कॉस्ट लाइक 200 रुपीज़ पर के जी फॉर एग्जाम्पल। ठीक है, अब आपका जो कॉस्ट पर कप है, अगर जब आपने रोस्टेड कॉफ़ी बीन परचेज किया, क्रश खुद किया, फिर आपने कॉफ़ी मेकर में कॉफ़ी बनाई, तो कॉस्ट पर कप कितनी हो गई आपकी कॉफ़ी की? दैट इज़ लाइक माइट बी लेस देन 10 रुपीज़। ठीक है, लेस देन 10 रुपीज़। ओके, आप कहते हैं नहीं, रोस्टेड कॉफ़ी बीन ला के क्रश कौन करे, प्रोसेस कौन करे, अरोमा कौन ऐड करे? नेस्ले की नेस्कैफे परचेज कर लेते हैं। नेस्ले की नेस्कैफे आपको मिलती है 300 रुपीज़ पर 250 ग्राम फॉर एग्जाम्पल। कितनी महंगी हो गई एकदम। नेस्ले की नेस्कैफे घर लाते हैं, उसे बीट करते हैं, कप में डाल के कॉफ़ी बनाते हैं, तो कॉस्ट पर कप जो है ये कितनी हो जाएगी? माइट बी लेट्स से लेस देन 50 रुपीज़। ठीक है, 50 रुपये फॉर एग्जाम्पल। ठीक, नेस्कैफे की कॉफ़ी घर ला के उसे खुद बीट करके, कॉफ़ी बीट करते हैं ना आप लोग, कितना लेबोरियस प्रोसेस है, अच्छी कॉफ़ी बनती है। अब तो खैर मौसम भी आ गया, आई लव टू हैव कॉफ़ी, लेकिन बीट करना मुझे अजाब लगता है। एंड माई वाइफ सेज के बीट आप कर दें बना, मैं देती हूँ। अगर तो मैं आपे ना बना ला फिर, जब इफ यू हैव टू बीट इट। ठीक है, इफ आई हैव टू बीट इट, तो शी ऑलवेज से कि बीट आप करें बनाती हैं। तो अब बड़ा मुश्किल काम होता है कॉफ़ी बीट करना, जो लोग करते हैं उन्हें पता होगा ना, इट्स वेरी डिफिकल्ट, हाथ दुख जाता है आपका, ऐसा ही है जी। खैर, कॉफ़ी खुद आप बीट की, आपने खुद कॉफ़ी बीट करके आपने बनाई, 50 रुपये का कप पड़ा। आप कहते हैं दफा करो यार, घर में कॉफ़ी कौन बनाए? लेट्स गो टू सम कॉफ़ी पार्लर एंड लेट्स हैव अ कप ऑफ कॉफ़ी एट लेट्स से 100 रुपीज़। ठीक है, 100 रुपये का कप मिलता है कॉफ़ी का, और उसी 100 रुपये के कप के कॉफ़ी पे ब्रांड ऐड कर दो, ग्लोरिया जीन्स से या जैमिन जावा से कॉफ़ी पी, कितने की मिलती है? 500 रुपये। अब इस पूरे प्रोसेस में क्या हो रहा है, देखो जरा, वॉट इज हैपनिंग इस पूरे प्रोसेस में क्या हो रहा है, आप गौर फरमाए तो वैल्यू ऐड होगी। हर अगली स्टेज पिछली स्टेज में एक वैल्यू ऐड कर रहा है। कस्टमर इज विलिंग टू स्पेंड 500 रुपीज फॉर अ कप ऑफ कॉफी विच कस्टमर कुड हैव प्रोड्यूस्ड एट लेस देन 5 रुपीज, लेकिन आप फिर भी 500 रुपये देने को तैयार है क्योंकि आपको वैल्यू मिल रही है, कन्वीनियंस, क्वालिटी, एम्बियंस, माहौल, रेस्टोरेंट के अंदर आप जाके बैठेंगे, ये है कॉन्सेप्ट वैल्यू। दिस इज हाउ वैल्यू इज क्रिएटेड, दिस इज हाउ वैल्यू इज एस्टैब्लिश्ड। आपकी बुक एग्जाम्पल देती है। एग्जैक्टली, प्राइस ऑफ प्रोडक्ट माइनस ये नहीं, ये वैल्यू वो जो कंपनी अर्न करती है, ये डिलीवर्ड वैल्यू। देखें, वैल्यू दो किस्म की होती है, रिमेंबर, एक वो वैल्यू जो कंपनी अर्न करती है, एक वो वैल्यू जो कंपनी कस्टमर को डिलीवर करती है। जिस वैल्यू की आप बात कर रहे हैं, ये वो वैल्यू है जो कंपनी अर्न कर रही है इन टर्म्स ऑफ प्रॉफिट। देखो ना, सेलिंग प्राइस माइनस कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन इज योर प्रॉफिट ना, ये आपका प्रॉफिट ही होता है ना। सो ये कस्टमर वाली वैल्यू नहीं है, दिस इज नॉट द वैल्यू यू क्रिएट फॉर द कस्टमर, दिस इज द वैल्यू विच यू आर क्रिएटिंग फॉर योर सेल्फ, ये आपकी सेल्फ क्रिएटेड वैल्यू है। ठीक, दिस इज योर ओन वैल्यू जो आप अपने लिए क्रिएट करते हैं। हमने वैल्यू क्रिएट करनी है कस्टमर के लिए। जैमिन जावा अगर 500 का कप बेच रहा है कस्टमर को, तो वैल्यू कस्टमर के लिए क्या क्रिएट कर रहा है? उसे एम्बियंस दे रहा है, ये वैल्यू है, उसको क्वालिटी दे रहा है, फिर टॉप ऑफ द लिस्ट ब्रांड नेम। कस्टमर जैमिन जावा जाते हैं, अब आप घर के करीब वो जो स्टॉल्स वाली कॉफी होती है, कभी वहां चेक इन किया आपने? कॉफी पीने गए हैं हम, कहाँ चेक इन करते हैं? फेसबुक पे, है जी, अतीक चेक इन टू जैमिन जावा, है जी, अतीक चेक इन टू ग्लोरिया जीन्स। हम चेक इन कहाँ करते हैं? ग्लोरिया जीन्स में, जैमिन जावा में। हमने कभी चेक इन किया अकबरी मंडी? हम कॉफी बीन परचेज करने आए हैं अकबरी मंडी लाहौर में, तो वी हैव नेवर चेक देना फेसबुक के ऊपर। हाँ, और फिर मुझे कॉफी आर्ट जो होती है, एग्जैक्टली मुझे कॉफी आर्ट बनाते हैं, बिल्कुल, वो भी वैल्यू है, दैट्स ऑल्सो वैल्यू, दैट इज ऑल्सो वैल्यू।
सो वैल्यू क्रिएट करने के देर आर सो मेनी वेज, हंड्रेड्स ऑफ वेज आते हैं. ओके, आपकी बुक एग्जाम्पल देती है वैल्यू, ये देखिए. कंपनी एक्स जो है 1,000 रुपए का लेदर परचेज करती है और 10,000 की बेल्ट बेचती है. कंज्यूमर कुड हैव बॉट द लेदर देमसेल्फ, लेकिन कंज्यूमर फिर भी विलिंग है 10,000 पे करने, क्योंकि जो 9,000 रुपया जो कंज्यूमर एक्स्ट्रा पे कर रहा है वो किसी ना किसी वैल्यू के अगेंस्ट पे कर रहा है. कन्वीनियंस, क्वालिटी, ब्रांड नेम, किसी सुपीरियर क्वालिटी, टाइमली अवेलेबिलिटी. द कस्टमर इज विलिंग टू स्पेंड 9,000 मोर, इट मीन्स कि कस्टमर को वैल्यू मिल रही है ना, तभी तो कस्टमर एक्स्ट्रा पे करने को तैयार है. अगर वैल्यू ना मिल रही हो तो कस्टमर कभी भी एक्स्ट्रा पे नहीं करेगा. तो कंपेटिटिव मार्केट के अंदर मोस्ट सक्सेसफुल बिजनेसेस वही होते हैं जो एक्स्ट्रा वैल्यू क्रिएट करते हैं, जो वैल्यू क्रिएट करते हैं, और कस्टमर इज विलिंग टू पे हायर प्राइस बिकॉज कस्टमर बिलीव कि आपको वैल्यू ज्यादा मिल रही है. वैल्यू क्रिएट करने के बहुत सारे तरीके हैं, अभी हम इन सारे तरीकों को वैल्यू चेन में जाकर रिप्लेस करते हैं वन बाय वन. जस्ट होल्ड दीज वेज ऑफ एडिंग वैल्यू, इस वे इन एडिंग वैल्यूज के वेज को अभी हम वैल्यू चेन के मॉडल के साथ लिंक करते हैं. सो वी विल गेट बैक टू इट. लेट्स टॉक अबाउट वैल्यू चेन. चेन चेन कहते हैं सीरीज ऑफ एक्टिविटीज को. चेन इज अ सीरीज ऑफ एक्टिविटीज, ठीक है, और वैल्यू चेन सीरीज ऑफ एक्टिविटीज थ्रू विच वी एड वैल्यू, जिसके थ्रू हम वैल्यू एड करते हैं अपनी ऑफरिंग्स में. तो वो तमाम एक्टिविटीज जिनके थ्रू हम अपनी ऑफरिंग, ऑफरिंग मीन्स योर प्रोडक्ट और योर सर्विस, तो वो तमाम एक्टिविटीज जिनसे आप अपनी ऑफरिंग में वैल्यू ऐड करते हैं उसे वैल्यू चेन कहते हैं. जेएसडब्ल्यू का मॉडल है बड़ा इंटरेस्टिंग मॉडल, सॉरी माइकल पोर्टर का मॉडल है. जेएसडब्ल्यू डिफाइन करते हैं वैल्यू चेन को, द एक्टिविटीज विद इन एंड अराउंड एन ऑर्गेनाइजेशन विच टुगेदर क्रिएट अ प्रोडक्ट और सर्विस. पुटिंग इट सिंपलेस्ट, वैल्यू चेन एक इदारे के इनसाइड और आउटसाइड वो तमाम एक्टिविटीज जिसके जिसको यूज करते हुए, यूटिलाइज करते हुए आप प्रोडक्ट या सर्विस प्रोड्यूस करें, वो वैल्यू है, वो आपकी वैल्यू चेन. माइकल पोर्टर की वैल्यू चेन में दो एक्टिविटीज हैं, प्राइमरी वैल्यू चेन और सेकेंडरी वैल्यू चेन. दोनों आ चुकी पेपर में, प्राइमरी पे अलग सवाल आया है, सेकेंडरी पे अलग सवाल आया. प्राइमरी वैल्यू चेन उस वैल्यू चेन को कहते हैं जिसके ऊपर प्रोडक्ट फिजिकली मूव होता है कस्टमर के पास पहुंचने तक. रॉ मटेरियल, इनबाउंड लॉजिस्टिक्स, ऑपरेशंस, मैन्युफैक्चरिंग, डिस्ट्रीब्यूशन, आउटबाउंड, मार्केटिंग एंड सेल्स, कस्टमर कम्युनिकेशन, प्रोडक्ट इस पे भी कम्यूट करता है, मूव करता है, आफ्टर सेल सर्विसेज, वारंटीज, गारंटीज के क्लेम सारे. तो प्राइमरी वैल्यू चेन की सारी एक्टिविटीज प्रोडक्ट को आगे मूव करती हैं, प्रोडक्ट को आगे मूव करती हैं, और साथ ही सर्विस के थ्रू देर इज रिवर्स लॉजिस्टिक्स, रिवर्स भी होती है. अगर कस्टमर वारंटी क्लेम कर रहा है तो प्रोडक्ट वापस भी आएगा, रिवर्स लॉजिस्टिक्स भी होती है, रिवर्स भी मूव करती है वैल्यू चेन. खैर, हम रिवर्स लॉजिस्टिक्स में इंटरेस्टेड नहीं है, हमारा इंटरेस्ट जो है दैट इज मोर टुवर्ड्स प्राइमरी वैल्यू चेन. सो प्राइमरी वैल्यू चेन के अंदर जो हमारा मेन कंसर्न होता है दैट इज टू अंडरस्टैंड कि वो कौन कौन से चैनल्स हैं, वो कौन कौन से एलिमेंट्स हैं जिनके थ्रू हम वैल्यू ऐड करते हैं. इनबाउंड लॉजिस्टिक्स, इनबाउंड लॉजिस्टिक्स उन तमाम एक्टिविटीज को कहते हैं जिनसे आप रॉ मटेरियल को रिसीव करते हैं, परचेज मटेरियल को हैंडल करते हैं, स्टोर करते हैं, आपके जो वेयर हाउसेज हैं फॉर एग्जाम्पल, स्टोरेज एरियाज हैं, ट्रांसपोर्टेशन फ्रॉम सप्लायर, इन्वेंट्री मैनेजमेंट, ये तमाम के तमाम एक्टिविटीज आपकी इनबाउंड में काउंट होती हैं. ऑल ऑफ दीज आर काउंटेड इन योर इनबाउंड. तो एक इदारा इनबाउंड के थ्रू कैसे वैल्यू ऐड करेगा, इन्वेंट्री को मिनिमाइज करके फॉर एग्जाम्पल. एक इदारा कैसे वैल्यू ऐड करेगा, टाइमली ट्रांसपोर्टेशन फ्रॉम द सप्लायर, सप्लायर से टाइम पे चीज आपके पास डिलीवर हो, मटेरियल हैंडलिंग आपकी अच्छी हो, वेस्टेज आपकी कम से कम हो, ये तमाम चीजें वैल्यू ऐड करेंगे ना आपके अगले प्रोसेस के अंदर. देन वी हैव ऑपरेशंस. ऑपरेशंस आर कंसर्न विद द वे यू ट्रांसफॉर्म इनपुट इनटू आउटपुट, कन्वर्टिंग परचेज मटेरियल इनटू द फाइनल प्रोडक्ट व्हिच वुड द कस्टमर विल बाय. लाइक एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के ऑपरेशंस क्या होते हैं, मशीनिंग, असेंबली, पैकेजिंग, टेस्टिंग, ये तमाम चीजें. एक लैपटॉप मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के अंदर ऑपरेशंस में क्या होता है, लैपटॉप की असेंबली है, लैपटॉप की टेस्टिंग है, सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन है. ऑपरेशंस में आप वैल्यू कैसे ऐड करते हैं, ऑपरेशन में आप क्वालिटी बढ़ाएंगे प्रोडक्ट की, आप सुपीरियर लेबर हायर करेंगे ताकि वो अच्छी चीज प्रोड्यूस करे, यू सी.
आउटबाउंड लॉजिस्टिक्स वो तमाम चैनल्स जिनके थ्रू आप प्रोडक्ट कस्टमर तक पहुंचाते हैं, पहले उन्हें स्टोर करते हैं अनटिल दे आर ऑर्डर्ड, बिफोर दे आर ऑर्डर्ड डिस्ट्रीब्यूशन एंड डिलीवरी ऑफ गुड्स भी इसमें आ जाती है, ठीक है ना। आपके जो फिनिश गुड्स के वेयर हाउसेज होते हैं ये आउटबाउंड में आते हैं, जो ट्रांसपोर्टेशन होती है कस्टमर के प्रेमिसेस तक ये आउटबाउंड में आती है, ठीक है ना। एग्जैक्टली, डिजाइनिंग भी ऑपरेशन में, परफेक्ट, डिजाइनिंग भी ऑपरेशन में। डिजाइनिंग रिसर्च एंड डेवलपमेंट का कॉम्पोनेंट है, प्रोडक्ट को डिजाइन करना ये R&D का काम है, ठीक है। मैन्युफैक्चरिंग से पहले होती है डिजाइनिंग, पहले डिजाइन करते हैं फिर मैन्युफैक्चर करते हैं, और दोनों ऑपरेशंस में आते हैं। एंड देन यू हैव मार्केटिंग एंड सेल्स। मार्केटिंग एंड सेल्स के अंदर आप कस्टमर कम्युनिकेशन डेवलप करते हैं, आगे जाके पढ़ेंगे इंशाल्लाह, फाइनल्स में मार्केटिंग का पूरा टॉपिक आएगा। 4 P's सुने आपने? 4 P's ओ लेवल ए लेवल वालों ने जरूर सुने होंगे, प्रोडक्ट प्राइस प्लेस प्रमोशन। ये मार्केटिंग कम्युनिकेशन होता है ना। फॉर एग्जाम्पल आप TV पे ऐड देखते हैं कोई, तो वो क्या बताते हैं आपको ऐड पे? वो बताते हैं हम क्या बेच रहे हैं, हमारा प्रोडक्ट क्या है, प्लेस कहाँ कहाँ मिल सकता है, डिपार्टमेंटल स्टोर्स पे मिलेगा, मेडिकल स्टोर्स पे मिलेगा, प्राइस भी इंफॉर्मेशन कुछ आपको दे देते हैं, कुछ सेल प्रमोशन आपको बता देते हैं। मतलब ये 4 P's जो है ये मार्केटिंग के टूल्स हैं, बेसिकली दे आर टूल्स ऑफ मार्केटिंग। हम 4 P's को इस्तेमाल करते हुए मार्केटिंग करते हैं। एंड देन यू हैव सर्विसेज। वंस द प्रोडक्ट इज सोल्ड तो फिर आफ्टर पॉइंट ऑफ सेल सर्विसेज, जिसमें वारंटी है, गारंटी है, इंस्टॉलेशन है, मेंटेनेंस है, B2B बिजनेस टू बिजनेस के अंदर फिर आप ट्रेनिंग भी देते हैं कस्टमर्स के एम्प्लॉयज को। फॉर एग्जाम्पल एक सॉफ्टवेयर कंपनी ने किसी क्लाइंट के लिए एक सॉफ्टवेयर बनाया है, सो वो सॉफ्टवेयर जाकर भी ट्रेनिंग भी देंगे उस कंपनी के एम्प्लॉयज को। ये B2B में होता है नॉर्मली, ठीक है। इसी तरह कॉल सेंटर सर्विसेज भी सर्विसेज में आ जाती हैं, कस्टमर कॉल सेंटर्स जो होते हैं ये भी सर्विसेज में काउंट होते हैं। सो यू कैन वेरी फेयरली सी कि ये पांचों एक्टिविटीज जो हैं वो कैसे वैल्यू ऐड कर रही हैं, हाउ आर दे एडिंग वैल्यू, और हर एक्टिविटी जो है उसमें कुछ ना कुछ आप सुपीरियर करेंगे, कुछ ना कुछ आप यूनिक करेंगे, कुछ ना कुछ उसके अंदर आप बेहतर करेंगे ताकि वैल्यू ऐड हो जाए, यू वुड डू समथिंग रिमार्केबल। ये भी याद रखें, एविडेंट है कि एक इदारा ये नामुमकिन है कि पांचों में से हर फेज पे वैल्यू ऐड करे, नामुमकिन है। आपकी वैल्यू इनमें से किसी ना किसी एक फेज पे फोकस्ड होती है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप नेस्ले हैं तो यू फोकस मोर ऑन क्वालिटी, तो आपकी वैल्यू ऑपरेशंस में ऐड होगी। गोरमे वैल्यू ऐड करता है आउटबाउंड लॉजिस्टिक्स के अंदर, जगह जगह ब्रांचेस खोली हुई है। इसी तरह फॉर एग्जाम्पल कोई और कंपनी बड़ी ब्रांडिंग करती है, मार्केटिंग करती है, अपनी ब्रांड के थ्रू वैल्यू ऐड करते हैं। चाइनीज मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज रॉ मटेरियल सस्ता परचेज करती हैं, इनबाउंड लॉजिस्टिक्स के थ्रू वैल्यू ऐड करते हैं। कोई कंपनी आपको स्टेट ऑफ द आर्ट आफ्टर सेल सर्विसेज देती है, उसकी वैल्यू यहाँ पे ऐड हो रही है। तो वैल्यू ऐड करने के डिफरेंट तरीके हैं। ये मुमकिन नहीं है कि एक इदारा इनमें से पांचों की पांचों एक्टिविटीज में इक्वल वैल्यू ऐड करे, नामुमकिन। दे मस्ट बी सम वैल्यू चेन एक्टिविटी जहाँ पे आपकी एडेड वैल्यू हाईएस्ट होगी एज कम्पेयर टू योर कंपेरेटर, जहाँ पे जो वैल्यू आप क्रिएट करेंगे वो आपकी सुपीरियरिटी बनेगी। अब ये एग्जाम्पल्स देखें, लुक एट दिस एग्जाम्पल्स। अब मैं एग्जाम्पल पढ़ूंगा, आप बताएंगे कि प्राइमरी वैल्यू चेन की ये कौन सी एक्टिविटी है। तो वन वे ऑफ एडिंग वैल्यू इज टू ऑल्टर प्रोडक्ट डिजाइन इंक्लूडिंग न्यू फीचर्स इन द प्रोडक्ट। जैसे गाड़ी के नए नए मॉडल्स आते हैं, ये किस एक्टिविटी में हम वैल्यू ऐड कर रहे हैं, विच इज एक्टिविटी ऑफ वैल्यू चेन, जिसमें आप ऑपरेशंस, परफेक्ट, वेरी गुड, ऑपरेशन में वैल्यू ऐड हो रही है। ओके फाइन, वैल्यू कैन बी एडेड बाय मेकिंग इट इजियर फॉर द कस्टमर टू परचेज द प्रोडक्ट। ये कहाँ वैल्यू ऐड हो रही है, वेयर इज द वैल्यू बीइंग एडेड? आउटबाउंड, परफेक्ट, डिलीवरी कस्टमर के डोर स्टेप पर डिलीवर करना फॉर एग्जाम्पल। ओके, वैल्यू कैन बी एडेड बाय प्रमोटिंग अ ब्रांड नेम। ये वैल्यू कहाँ पे ऐड हो रही है, ये मार्केटिंग में जा रही है। एग्जैक्टली, 4 P's ऑफ मार्केटिंग ब्रांडिंग में जा रही है। अब ये एक थोड़ा सा ट्रिकी है, दिस इज अ बिट ट्रिकी वन। वैल्यू कैन बी एडेड बाय डिलीवरिंग अ सर्विस और प्रोडक्ट मोर क्विकली। ये वैल्यू कहाँ पे ऐड हो रही, व्हाट डू यू थिंक, वेयर इज द वैल्यू बीइंग एडेड? ओके, सर्विस में रहा है, आई वाज एक्सपेक्टिंग। यही यहाँ पे कंफ्यूजन आएगी, कोई आउटबाउंड कहेगा, कोई सर्विस कहेगा, वेरी गुड, शाबाश, आप एग्जैक्टली वही आंसर दे रहे हैं जो देने चाहिए। अगर तो ये सर्विस सेक्टर में है, जैसे हॉस्पिटल की एग्जाम्पल है, तो फिर ये सर्विस है, देन इट्स अ सर्विस। अगर ये मैन्युफैक्चरिंग है तो ये आउटबाउंड है। ओके,
If it is manufacturing, so delivering a product more quickly is outbound. But if you talk about a service, for example, service not like this service. Yeah, यहाँ पे एक word add कर लें after sales service. ये after sales service है. एक होती है core service, यानी आपका product ही service है. जैसे एक hair dresser है या एक doctor है, उनका product ही एक service है ना. तो एक doctor कितनी जल्दी patient को treat करता है, ठीक है, that would be counted here. ये service में count होगा. लेकिन अगर हम बात करें मैन्युफैक्चरिंग की, तो ये काउंट होगा आउटबाउंड में. तो ये डिफरेंस याद रखिएगा. ये वही वाली एग्जांपल जो अभी ऊपर. वैल्यू कैन आल्सो बी एडेड इन अ रिलायबल सर्विस. कस्टमर नो दैट दे आर रिसीविंग गुड सर्विस ऑन टाइम प्रॉमिस टाइम. ये भी सर्विसेज में जाता है. इट्स आल्सो सर्विसेज. ओके ग्रेट. सो दैट इज प्राइमरी वैल्यू चेन. इसे कहते हैं प्राइमरी वैल्यू चेन. लेकिन ये प्राइमरी वैल्यू चेन खुद से काम नहीं करती. हमें इसके लिए एक सेकेंडरी वैल्यू चेन चाहिए होती है जो इसको सपोर्ट करे. वी ऑल्सो नीड अ सेकेंडरी वैल्यू चेन दैट सपोर्ट्स इट. मतलब वैल्यू चेन की डायग्राम आपकी किताब में नहीं बनी हुई. मैं आपको सी ए फाइनल्स की किताब की डायग्राम दिखाता हूँ वैल्यू चेन की. बट आई वुड रिकमेंड कि आप इसको ना इसका स्क्रीन शॉट ले लें. ये डायग्राम जो है ना वैल्यू चेन की, ये एक्चुअल डायग्राम है वैल्यू चेन की, वो ये है. दैट इज लाइक थर्ड चैप्टर ऑफ दिस बुक. ओके जी, सो वेयर इज वैल्यू चेन, इज फोर्थ चैप्टर. सी ए फाइनल्स में जाके इंशाल्लाह ये दोबारा पढ़ेंगे. डरें उस वक्त से जब आपको ये 569 पेजेस की किताब पढ़नी पड़ेगी. ठीक है, बी कॉन्शियस, जिंदगी आसान नहीं है आगे. दिस इज सी ए फाइनल्स. ओके, ये है जी वैल्यू चेन. ठीक है, दिस इज माइकल पोर्टर्स वैल्यू चेन. ये डायग्राम का स्क्रीन शॉट ले लें. तो इस डायग्राम में बड़े दो तीन अच्छे मैसेजेस हैं. Inbound operations, outbound marketing and sales and services. And you can see के ये primary activities को हमने vertically place किया हुआ है. देख रहे हैं, vertically placed है. BMBS के कितने pages हैं यार, देख लो. BMBS के 272, like half of it, even less than half. Yes, 569 pages की किताब है आपकी. Finals BM is a challenge. 4 months exactly. No, not rata, not at all. Final is not rata at all. Finals में देखें, इसमें एक important चीज़ है जो कि इंशाल्लाह आपकी जब orientation या जब आप इंशाल्लाह CAF qualify कर जाएंगे, finals में ये होता है कि as soon as you इंशाल्लाह clear your CAF और आप firms में दाखिल हो जाते हैं, तो it not necessarily means कि 1.5 साल में आपने कुछ पढ़ना ही नहीं है. क्योंकि यू विल बिकम एलिजिबल फॉर एग्जामिनेशन आफ्टर लाइक 18 मंथ्स ऑफ योर ट्रेनिंग ना. आप 1.5 साल की ट्रेनिंग के बाद एलिजिबल होते हैं ना पेपर देने के लिए फाइनल्स के, सीफैप के. तो अब इसमें फिर थोड़ा सा चेंज ये है कि स्टूडेंट्स जो होते हैं वो तैयारी पहले ही शुरू कर देते हैं. और जिस दिन आप फर्म में गए हैं, विद इन अ मंथ आपने पढ़ना शुरू कर दिया. साथ ही एटलीस्ट जो पेपर आपने सबसे पहले देने हैं, 2-3 पेपर. इससे फ़ायदा ये होता है कि बाय द टाइम आप की एलिजिबिलिटी आती है, आपकी तैयारी हो चुकी होती है 1.5 साल में. अच्छा यार, लेबर अब्यूज कह लें आप, ठीक है. यस, आई अंडरस्टैंड. इसलिए मैं कहता हूँ बिग फोर को टारगेट करें, क्योंकि बिग फोर आर हाईली प्रोफेशनल. अदरवाइज छोटी मोटी फर्म्स में ज़्यादा होता है अब्यूज. बिग फोर इज वेरी प्रोफेशनल. तो योर टारगेट शुड बी बिग फोर. ठीक है, यू शुड बी टारगेटिंग बिग फोर. गॉट इट. सो डायग्राम दिखाने का मकसद ये था कि आप देखें, हमने प्राइमरी एक्टिविटीज़ को वर्टिकली प्लेस की और सेकेंडरी को हमने हॉरिजॉन्टली प्लेस किया. देख रहे हैं,
Oh, sorry for the interruption. Actually, I just had a guest in the room. Okay, तो मैं ये बता रहा था कि अगर आप इसकी प्लेसमेंट देखें, इफ यू लुक एट द प्लेसमेंट, तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे रही है डायग्राम आपको. और इन्फॉर्मेशन ये दे रही है कि हर प्राइमरी एक्टिविटी एक सेकेंडरी एक्टिविटी के अंदर कवर हो रही है. जैसे प्रोक्योरमेंट है, प्रोक्योरमेंट का डिसीजन यहाँ भी होगा, यहाँ भी होगा, यहाँ भी होगा, यहाँ भी होगा, यहाँ भी होगा. एचआर है, एचआर आपको पांचों में चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर आपको पांचों में चाहिए. इसी तो ये डायग्राम बड़ी इंपॉर्टेंट है. यानी सपोर्ट एक्टिविटी का मतलब ये है कि आपकी जो वैल्यू चेन की प्राइमरी एक्टिविटीज हैं, दे आर ऑल सपोर्टेड बाय द सेकेंडरी वैल्यू चेन. दे आर ऑल सपोर्टेड बाय द सेकेंडरी वैल्यू चेन. जो मैं अभी आपको बता रहा था कि नेचर ऑफ एक्टिविटीज वेरी करती हैं फ्रॉम इंडस्ट्री टू इंडस्ट्री, और डिफरेंस भी होते हैं बिटवीन द वैल्यू चेन ऑफ मैन्युफैक्चरर्स. कोई मैन्युफैक्चरर किसी और एक्टिविटी पे फोकस कर रहा है, कोई किसी पे फोकस कर रहा है. हर मैन्युफैक्चरर का अपना अपना इंटेंट, अपना अपना इंटरेस्ट होता है वैल्यू चेन की एक्टिविटीज के ऊपर. हाउएवर, द कॉन्सेप्ट ऑफ प्राइमरी वैल्यू चेन इज ट्रू फॉर ऑल द इंडस्ट्रीज. वैल्यू इज एडेड बाय ऑल द एक्टिविटीज ऑन द प्राइमरी वैल्यू चेन. इट इज अप टू यू कि आप किस में वैल्यू एड करने में ज्यादा इंटरेस्टेड है. आप सारी एक्टिविटीज के थ्रू वैल्यू ऐड कर सकते हैं. इट इज़ योर डिसीजन कि आप किस एक्टिविटी के थ्रू वैल्यू ऐड करने में ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं. बिकॉज कस्टमर वुड बी विलिंग टू पे मोर इफ यू आर लेट्स से डिलीवरिंग द कस्टमर राइट टू देयर होम्स. तो ये आउटबाउंड से वैल्यू ऐड कर दी, ठीक है. कस्टमर वुड बी विलिंग टू पे मोर अगर जैसे एप्पल आईफोन है, ऑपरेशन से वैल्यू ऐड कर दी, सुपीरियर क्वालिटी फीचर्स, ठीक है. सो दैट इज प्राइमरी वैल्यू चेन, एडिंग वैल्यू इन अ पर्टिकुलर प्रोडक्ट. सपोर्टेड बाई सेकेंडरी वैल्यू चेन. सेकेंडरी वैल्यू चेन में पहली एक्टिविटी है परचेजिंग. दिस इज प्रोक्योरमेंट. परचेजिंग भी कहते हैं, प्रोक्योरमेंट भी कहते हैं, एक ही चीज़ है. एक तो नहीं है, खैर थोड़ा सा डिफरेंस है, लेकिन वो डिफरेंस इस लेवल पे क्लियर करना भी इंपॉर्टेंट नहीं. वो इंशाल्लाह फाइनल में जाकर डिफरेंस क्लियर कर लेंगे. अभी आप इसे परचेजिंग ही समझें. इसमें आप रिसोर्सेज को प्रोक्योर करते हैं. अब देखो, परचेजिंग हर जगह पर हो रही है. इनबाउंड लॉजिस्टिक्स के लिए परचेजिंग क्या है? रॉ मटेरियल परचेज करेंगे. ऑपरेशन के लिए परचेजिंग क्या है? प्लांट मशीनरी परचेज करेंगे. आउटबाउंड के लिए परचेजिंग क्या है? आप परचेज करेंगे फ्रेट, गाड़ियां परचेज करेंगे डिलीवरी के लिए. मार्केटिंग एंड सेल्स के लिए परचेजिंग क्या है? यू विल परचेज कंप्यूटर, यू विल परचेज अदर इक्विपमेंट जिसे आप मार्केटिंग बेहतर कर सकें. सर्विसेज के लिए परचेजिंग क्या होगी? आप जैसे अगर कॉल सेंटर सर्विसेज ऑपरेशन चलाते हैं, तो फिर कॉल सेंटर के लिए आप परचेजिंग करेंगे. तो प्रोक्योरमेंट हर जगह पर हो रही है. एग्जैक्टली, शाबाश. प्रोक्योरमेंट जो है वो हर जगह पर हो रही है, इसीलिए हमने इसको हॉरिजॉन्टली प्लेस किया हुआ. देख रहे हैं आप, फॉर दैट रीजन वी हैव प्लेस्ड इट हॉरिजॉन्टली कि प्रोक्योरमेंट इज बीइंग एग्जीक्यूटेड एवरीवेयर. सिमिलरली टेक्नोलॉजी की मिसाल ले लें, टेक्नोलॉजी हर जगह पे, चाहे आप R&D कर रहे हैं, ऑपरेशन में टेक्नोलॉजी R&D के थ्रू होती है. टेक्नोलॉजी के अंदर आपका नॉलेज भी आ जाता है. वट एवर नॉलेज यू आर एक्वायरिंग रिगार्डिंग योर सप्लायर्स, योर कस्टमर, ये भी टेक्नोलॉजी का हिस्सा है, ठीक है. तो टेक्नोलॉजी भी हर जगह हो रही है. यहाँ पे टेक्नोलॉजी क्या है कि आप किन सोर्सेज से रॉ मटेरियल कंपनी में लेके आ रहे हैं, उनके साथ इन्फॉर्मेशन फ्लोज कैसे हैं, रबता कैसे हैं. इधर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल मैन्युफैक्चरिंग में, यहाँ पे टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल क्या है कि आप कितनी टाइमली डिलीवरी कर रहे हैं. इन्वेंट्री मैनेजमेंट में आप टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करेंगे. मार्केटिंग एंड सेल्स में टेक्नोलॉजी इस्तेमाल होती है. इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन यूज़ करते हैं आप, SMS मार्केटिंग हो गई. इसी तरह आफ्टर सेल सर्विसेज में आप टेक्नोलॉजी यूज़ करते हैं. कस्टमर डेटाबेसिस मेंटेन करते हैं. ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट हर जगह पे रिक्वायर्ड है. कहाँ लोग नहीं चाहिए आपको? इनबाउंड, ऑपरेशंस, आउटबाउंड, हर जगह पे लोग चाहिए. इंफ्रास्ट्रक्चर हर जगह पे चाहिए, चाहे वो फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है, चाहे वो मैनेजमेंट स्ट्रक्चर है, हायरार्की है, ठीक है. हर जगह पे आपको इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए. सो बेसिकली सपोर्ट एक्टिविटीज आर देयर टू सपोर्ट ऑल द 5 प्राइमरी एक्टिविटीज. HR एक्टिविटीज में क्या होता है? रिक्रूट करते हैं, ट्रेन करते हैं, डेवलप रिवॉर्ड करते हैं लोगों को. इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर आपके मैनेजमेंट सिस्टम्स आ जाते हैं, फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम्स आ जाते हैं, क्वालिटी मैनेजमेंट सिस्टम्स आ जाते हैं, इंफॉर्मेशन सिस्टम्स आ जाते हैं. ये सारे के सारे आपके प्राइमरी को सपोर्ट करते हैं. जिस तरह प्राइमरी वैल्यू चेन वैल्यू ऐड करती है, जब हमने ऊपर एग्जाम्पल देखी है,